Hello guys, welcome back to my channel Sign Beauty Hub. Guys, ग्लोइंग सॉफ्टी एंड स्मूथी पैर खूबसूरती की निशानी होते हैं। अगर वहीं पर फटे एड़ियाँ दरार हो जो कि कुछ ही टाइम में विंटर के मौसम में इनमें से खून भी निकलने लगता है, काफ़ी दुखदाई होती हैं। बट इस विंटर आपको टेंशन लेनी गाइस, सिर्फ आपको ये लगाना है जो मैं आप बता रही हूँ और आपकी एड़ियाँ हो जाएंगी स्मूथी ग्लोइंग, बिल्कुल भी फटेंगी नहीं और फटी होंगी तो एकदम से स्मूथी हो जाएंगी। उसके लिए आपको विक्स लेनी है। जी हाँ गाइस, आप विक्स का यूज करते हो, सर में पेन हेडेक होता है, बट ये आपकी एड़ियों के लिए लाजवाब है। तो 1 टेबल स्पून इसको लेना और सेकंड आपको लेना है वैसलीन पेट्रोलियम जेली। इसका भी आपको 1 टेबल स्पून लेना है। ये जो मैं रेमेडी बता रही हूँ इतना इफेक्टिव है गाइस। आपको करना क्या, बस नाइट में सोने से पहले इसका यूज करना है, अपने पैरों पर मालिश करनी है जो मैं बता रही हूँ। आप कुछ ही टाइम में देखो इतनी स्मूथी बन जाएंगी, फिर आपकी दोबारा से फटेंगी नहीं। और से थर्ड लेना है आपको कैस्टर ऑयल गाइज। यस, मैंने कैस्टर ऑयल लिया है, ये आपकी सर्दियों के मौसम के लिए बेटर होता है। और फोर्थ मैंने इसमें लिया है एलोवेरा जेल। मैंने ये प्लांट का लिया हुआ है, आपके पास कोई जेल फॉर्म में हो तो वो ले लीजिएगा। आप कोई भी फाउंडेशन नहीं है कि आपको यही लेना है, आपको मीन एलोवेरा का जेल लेना है और इन चीज़ों को अच्छे से मिला देना है, मिक्स कर देना है। इस तरह से देख लीजिए मैंने जो मिक्स किया और इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी आएगी। तो मैं बता दूं आपको हैंड्स के ऊपर से अप्लाई करके आपको अपने पैरों पर मालिश करनी है। इसी से जहाँ आपकी फटी एड़ियाँ हैं डेली नाइट में कीजिएगा और आराम से सो जाइएगा और सुबह इसको वॉश कर लीजिएगा नॉर्मल पानी से। आपकी क्रैक्ड हील 101% भर जाएगी एंड आप लगाएंगे तो खुद ही इसके रिजल्ट देंगे। इतना अच्छा क्रीम है, इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हो 15 डेज के लिए। और आप इसको बेड के पास रखिए और डेली इसकी मालिश करके, कुछ भी नहीं करना, 5 मिनट मालिश कर लीजिए और उसके बाद सो जाइए और आप देखोगे इतना इफेक्टिव रिजल्ट आएगा ना।